Hello children, how are you? So in the last video, we saw that Neha's alarm clock fell down and no birds came to wake her up in the morning. Do you want to know who woke her up in the morning? Then let's find out. It was the big bright sun. He fills Neha's room with a warm smile. ये कौन था? बिग ब्राइट सन. उसने नेहा के रूम को अपनी वार्म स्माइल से फिल कर दिया. ओ माई आईज, नाउ इट्स द सन वेकिंग मी अप. अब ये सन मुझे जगा रहा है. वाई कांट ही लेट मी बी? ये मुझे छोड़ क्यों नहीं देते? इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम ट्रू. नेहा की ये विश भी ट्रू हो जाती है. नेक्स्ट मॉर्निंग द सन इज बिहाइंड द क्लाउड. नेक्स्ट मॉर्निंग सन क्लाउड्स के पीछे होता है. सो नेहा स्नोज टिल शी हियर्स हर मदर्स वॉइस. इसलिए नेहा तब तक खर्राटे लेती रही जब तक कि उसे अपनी मम्मी की वॉइस नहीं सुनाई दे गई. वेक अप स्लीपी हेड, यू विल मिस द बस. ओ नो, व्हाई डज मदर हैव टू वेक मी अप? मदर ने मुझे क्यों उठाया? देयर इज नो एस्केप नाउ. अब बचने की कोई गुंजाइश नहीं थी. नेहा गेट्स अप एंड गेट्स स्टडी. कैन यू इमेजिन? बच्चों, क्या आप इमेजिन कर सकते हो व्हाट हैपेंड द नेक्स्ट डे? नेहा वेक्स अप विद अ स्टार्ट. नेहा झटके से उठ गई. हर वॉच से इट इज 6 o'clock. शी कॉल्स आउट हर मदर. हु वोक मी टुडे? मुझे आज किसने जगाया? मदर स्माइल्स. हु एल्स? और कौन? यू, ऑफ कोर्स. बट आई वॉज स्लीपिंग. हाउ कैन आई? मैं कैसे? नाउ टेल मी, वाई डू यू ईट योर लंच एवरी डे एट 1 in the afternoon? अच्छा ये बताओ, तुम एवरी डे दिन के 1 बजे ही लंच क्यों करती हो? आई फील हंग्री. मुझे भूख लगती है. वाई डू यू स्लीप एट 9 every night? तुम एवरी नाइट 9 बजे ही क्यों सोती हो? बिकॉज आई फील स्लीपी. क्योंकि मुझे नींद आती है. देयर इज अ क्लॉक इनसाइड यू. आपके अंदर एक क्लॉक होती है विच टेल्स यू, जो आपको बताती है व्हेन टू स्लीप, कब सोना है, और व्हेन टू वेक अप, और कब जगना है. ओ, आई बेटर रश नाउ. अब मैं जल्दी करती हूँ. आई डोंट वॉन्ट टू मिस द बस. मैं बस को मिस नहीं करना चाहती. रिलैक्स, टुडे इज संडे. ओहो. चिल्ड्रन, हैव यू एवर फेल्ट सच अ क्लॉक इन योर बॉडी टू? क्या आपको अपने अंदर भी इस प्रकार की क्लॉक महसूस होती है जो आपको एक ही टाइम पर खाने का समय, सोने का समय, उठने का समय के बारे में बताती है? यस, ओके. अपने ऐसे किसी एक्सपीरियंस को आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे. ओके, वी विल मीट अगेन इन अवर नेक्स्ट वीडियो विथ सम फन एक्सरसाइजेस. थैंक यू.